बीइंग अ पाकिस्तानी एंड अ फूड लवर, आपके देसी टेस्ट बड्स इतने स्ट्रांग डेवलप हो चुके हैं. अब मैंने 25 साल अपने पाकिस्तान में गुजारे हैं यार, तो मतलब कुछ तो असर आएगा ना. व्हेन यू आर इन अ कंट्री वेयर जहाँ पे देसी खाना इतने मज़ेदार मसालों वाला नहीं मिलता है, तो यू आर ऑलवेज ऑन अ हंट कि यार कोई ऐसा रेस्टोरेंट मिल जाए जहाँ पे वो कराची वाली बिरयानी मिल जाए या वो कराची वाले जो है निहारी मिल जाए और मतलब बारबेक्यू मिल जाए, मज़ेदार मसालेदार चीज़ें. सो आई हैपन टू हैव एक्सप्लोर्ड दिस वन रेस्टोरेंट, इट्स बाय द नेम ऑफ हॉट प्लेट. यहाँ पे एक आंटी हैं, रियली स्वीट स्वीट लेडी, एंड उसके हाथ की वो बिरयानी होती है और लिटरली वो जो है ना, वो छोटा सा एक रेस्टोरेंट है लेकिन वो बहुत इतने अच्छे तरीके से उन्होंने डेकोरेट किया हुआ है. मैं वो एक वॉल, मैं वहाँ पे गई तो मैंने वो वॉल देखी, मैं उस वॉल की तरह से मैंने शॉट्स लिए हैं और वो वॉल देखे. Ramzan was coming up or the entire week I have been thinking ki yaar ye Ramzan without the family kaise hoga, without you know, kabhi main sehri mein nahi uthi back in Pakistan, kabhi main iftari maine khud nahi banayi hai kabhi back in Pakistan, har cheez jo hai na bani banayi like a brat, I'm not proud of it, but kabhi kuch kiya nahi hai. So it was really getting to my head how will things happen, and it has been, you know, been on my mind. It was my first Roza over here aur maine apne bhai ko message kiya ki yaar aaj iftari mein kya khayenge, ghar mein kuch bhi nahi hai. मैंने फेसबुक पे पोस्ट डाला, हम एक सोल सिस्टर्स कनाडा के नाम से ग्रुप है, मैंने उस पर पोस्ट डाला कि यार कोई इफ्तारी, दोस्तों से पूछा यहाँ पे इफ्तारी कहाँ मिलती है, पर अपेरेंटली यहाँ पे इफ्तारी जो है नहीं मिलती है. जिस टाइप की पकोड़े, समोसे, आलू के पकोड़े, आई यू नो थिंग्स वी क्रेव, यहाँ पे नहीं मिलता है. फिर कोई ऑप्शन ही नहीं था खुद बनाने के अलावा, घर आए. मुझे पता था यहाँ पे थोड़ा सा अंदाज़ा था मुझे यहाँ पे वो चीज़ नहीं मिलेगी. मुझे 8-9 महीने हो गए हैं यहाँ रहते हुए, तो इतना अंदाज़ा हो गया कि हाँ यहाँ क्या मिल सकता है और क्या नहीं मिल सकता है. तो मैंने अपना वॉलमार्ट से बेसन ज़रूर ले लिया था घर में, तो जल्दी जल्दी बेसन खोला, पालक पड़ा हुआ था पालक के पकौड़े बनाए, आलू रखा हुआ था आलू काटे, आलू का पकौड़े बनाए और काम चलाओ इफ्तारी तैयार कर दी. उससे पहले इफ्तार हो गई. तो यहाँ पे मैं एक चीज़ कहूँगी कि अल्लाह ताला आपका नसीब इस तरह लिखता है. कहते हैं ना कि यार जहाँ आपका रिस्क लिखा हो वो आपको मिल जाता है. पहले रोज़े में मेरे लैंडलॉर्ड ने इफ्तारी दी थोड़ी सी, और दूसरे दिन मेरे भाई के दोस्त ने इफ्तारी दे दी. मतलब मेरा दिल चाह रहा था पाकिस्तान वाली इफ्तारी करने का और मुझे मिल गई. Has been really, really kind. Alhamdulillah, mashallah on me. The most amazing thing I really like about being an immigrant, to be honest, is how people who have the same struggles and who have been living the same life like you, they are coming in from a different country where back then they were really settled in, and then here they've been working hard to, you know, meet their ends. It's really difficult hanging out with people with similar struggles. They bond really well. The bond really amazes me, and that is where I realize people should take care of other people around you. I have realized the fact that you need to take care of one another, except the fact that it's not only about you, what I want, what I need, what I'm wanting, that is something which we need to eliminate and start thinking what he wants, what she wants, what they need. That is how people take care of each other, and that is how we would grow as a community. And this is something I would want to put forward this Ramadan, the message, please take care of one another, please take care of your family. Agar koi aisa rishta hai jisme thodi si unch neech hai, please maafi mang le, pyar aur mohabbat se ek dusre ke sath rahe, zindagi bahut choti hai. This is something which I've realized
living away from the family, that rishte hain jo which matters, ye cheeze aapki matter nahi karte hain. So cherish these moments, live these moments, have fun with your family and friends, and make the most of the moments. So रमज़ान से पहले सोचा कि यार कहीं बाहर क्यों ना खाया जाए, तो और हम दोबारा गए पराठा वाली गली. इस दफ़ा दूसरी ब्रांच पे, तो इट वॉज क्वाइट स्पेशियस एंड क्वाइट बिग. एंड थोड़ी सी वीडियो उस पराठा वाली गली के बाहर की जो बनाई है आप वो देखें. मुझे यकीन है कि मैं सिर्फ इसलिए जन्मा हूँ कि जन्मा हूँ कि मैं रोज शराबी पराठे खा सकूँ. और ये क्या लिखा है? दमदार मटन बोले तो एकदम चकास. बाबूजी ने कहा आलू पराठा खाओ, सबने कहा आलू का फंडा खाओ, अंडे का फंडा खाओ. बड़ो पारो ने कहा मीट लवर्स खाओ, आज तुमने कह दिया मिर्ची वाला खाओ. Really like this video, please like, subscribe, share, and I will see you in my next video. Bye.